दोस्तों आप देख सकते हो हमारा जेसीबी हमारे ट्रक में आ रहा है और हमारे जेसीबी को हम कुछ इस प्रकार से अब तैयार करेंगे। तो चलो दोस्तों बनवाते हैं। दोस्तों हम पहले 4 टायर को जोड़ेंगे एक एक करके। फर्स्ट पहला टायर, उसके बाद दूसरा टायर, उसके बाद तीसरा टायर और दोस्तों उसके बाद चौथा टायर। दोस्तों हम उसका बनेट लगवाएंगे और फिर उसका लाइट भी लगवाएंगे। उसके बाद हम उसका हैंडल लगवाएंगे और उसके बाद उसका बकेट। दोस्तों हमारा जेसीबी कंप्लीट हो गया। दोस्तों आप सभी ने देखा होगा हमारा जेसीबी कैसे तैयार होता है। अब हम देखेंगे वो कैसे काम करता है। ड्राइवर भैया थोड़ा आगे जाके जेसीबी को रोक लेना। अरे रामू काकू, हाँ बेटा जरा एक मिट्टी को उठा लेना यहाँ से। 500 रुपये लगेंगे। ठीक है उठा ले जाओ, मैं आपको 5 रुपये दे दूंगा। ड्राइवर तो मिट्टी उठा के आना, मैं आगे जा रहा हूँ। ठीक है मालिक। हो गया मालिक। अरे वाह, इतनी जल्दी हो गया। ठीक है मेरे पीछे पीछे आ। अरे इतनी स्लो क्या आ रहा है, थोड़ा जल्दी आना। जा रहा हूँ मालिक। अरे रुक जा यहीं पे, तू कचरा उठा ले, मैं जरा सलीम भाई से बात करके आता हूँ। अरे सलीम भाई कैसे हो? अल्लाह की मेहरबानी से अच्छा हूँ भाई। और सब घर पे ठीक है? हाँ भाई ठीक है, मेरे को थोड़ा काम है भाई, मैं जा रहा हूँ। ठीक है सलीम भाई। ड्राइवर मैं आगे जा रहा हूँ, तू जल्दी कचरा उठा के आ जाना। ठीक है मालिक। हे ड्राइवर आगे कचरा पड़ा है, उठा के तू आना, मैं जा रहा हूँ। ठीक है मालिक। आज का काम खत्म हो गया। हुर्रे। दोस्तों आप देख सकते हो जेसीबी की तरह हमारा बुलडोजर भी यहाँ पे आ चुका है और हम उस बुलडोजर को इस तरह से बनवाएंगे, एक एक पार्ट जोड़ के। देखिए हम कैसे बनवाते हैं। पहले पहला टायर लगा दिया, उसके बाद दूसरा टायर लगाएंगे, उसके बाद उसका इंजन लगवाएंगे, उसके बाद उसका बोनेट लगवाएंगे, उसके बाद उसका साइलेंसर लगवाएंगे, उसके बाद उसका नीचे का हिस्सा लगाएंगे और फिर हमारा रूलर लगा देंगे। तो हमारा रूलर अभी रेडी हो गया है, अब हम उसे वर्क पे ले जाएंगे। आप देख सकते हो हमारा बुलडोजर कितना प्यारा लग। हेलो दोस्तों, मैं फिर से आ चुका हूँ और मैं आपको दिखाऊंगा हमारा बुलडोजर कैसे काम करता है। बुलडोजर मेरे पीछे पीछे। जी मालिक। ए बुलडोजर इसको पूरा करके आ, मैं आगे जा रहा हूँ। जी मालिक आप आगे चलिए। ड्राइवर इस गड्ढे को भी कंप्लीट कर ले, मैं आगे जा रहा हूँ। जी मालिक। ड्राइवर ये लास्ट गड्ढा है, इसको फुलफिल कर दे फिर हम चले जाएंगे।
जी मालिक, हो गया, अब चलते हैं। हाँ हाँ चलते हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए।